नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है स्मार्ट टेक सॉल्यूशन में। आज आप लोगों को बताने वाला हूँ लेनोवो V315 में कैसे एसएसडी इंस्टॉल करते हैं। देख सकते हो ये हमारा लेनोवो लैपटॉप है i3 मॉडल का। इसका हम एसएसडी इंस्टॉल करने वाला हूँ। इसको बैक साइड में देख सकते हो मॉडल क्या है, लेनोवो का है। अब इसका हम एसएसडी इंस्टॉल करने वाला हूँ। पहले सब स्क्रू खोल लेता हूँ। बैक साइड का जितना स्क्रू है पहले खोल लेना चाहिए। हम पूरा स्क्रू खोलने वाला हूँ अभी। अभी पूरा स्क्रू खोल लिया हूँ। अभी इसको खोलने के बाद वो जो डीवीडी राइटर है इसको बाहर खींच के निकाल लेना चाहिए। इसके बाद थोड़ा धीरे धीरे इसको खोलना चाहिए। पहले इसको उल्टा कर लेता हूँ। उल्टा करके ये जो गैप है इसमें थोड़ा स्क्रू डाल के माइनस से थोड़ा इसको अलग करके धीरे धीरे खोल लेता हूँ। देखिए ये स्क्रू ड्राइवर का बैक साइड से थोड़ा धीरे धीरे से खुल रहा है। अभी इसको नीचे रख के इसको ऊपर की तरफ खींचूंगा तो वो धीरे धीरे खुल जाएगा। देखिए धीरे धीरे प्रेस करने से खुल गया। अभी इसके अंदर हम एसएसडी इंस्टॉल करने वाला हूँ। ये हमारा एसएसडी है, ये एमवीएम का है, 256 GB का है, 256 GB 2280 है। इसको हम इसके अंदर अभी इंस्टॉलेशन करने वाला हूँ। इसका 5 साल का वारंटी है। ये है हमारा एसएसडी स्लॉट है। इसके अंदर हम इसको प्रेस करेंगे। अपोजिट साइड स्क्रू है, उसको फिटिंग करने के बाद स्क्रू टाइट देना पड़ेगा। अभी इसको खोल लेता हूँ। अभी ये हमारा एसएसडी है। दूसरा पैक है। बॉक्स के अंदर एक पैक रहता है, इसके अंदर एसएसडी रहता है। ये हमारा एसएसडी है। अभी हम इसको धीरे से इसको प्लगिंग करने वाला हूँ स्लोली। ये देखिए फिट हो गया। अभी उधर स्क्रू टाइट देना पड़ेगा धीरे धीरे। अब इसको हम टाइट दे रहा हूँ। ये टाइट हो गया। अभी देख लेना चाहिए थोड़ा ढीला वगैरह है कि नहीं। अभी एसएसडी फिट हो गया अभी हमारा। अभी इसको हम क्लोज कर देता हूँ।
इसको धीरे धीरे प्रेस करके इसको टाइट कर देता हूँ। ये देखिए, इसको थोड़ा धीरे धीरे प्रेस करेगा तो ये टाइट हो जाएगा। इसके बाद हम डीवीडी राइडर इसको अंदर लगा लेता हूँ। ये लगा हो गया। ये जो स्क्रू खुला था वो पूरा स्क्रू टाइट कर देता हूँ। अभी सब स्क्रू टाइट कर देना चाहिए। अभी पूरा स्क्रू टाइट देने के बाद अभी इसको विंडोज़ इंस्टॉलेशन करने वाला हूँ। इसके लिए हम एक बूटेबल पेन ड्राइव पहले से ही बना रखा है। ये हमारा बूटेबल पेन ड्राइव है, देख सकते हो SanDisk का है, 8 GB। अभी हम इसको लैपटॉप के अंदर लगा लेता हूँ। इसको फिटिंग कर देता हूँ। फिटिंग करने के बाद ये ऑपोजिट साइड में ये एक हॉल है छोटा सा लेनोवो का। ये बायोस में जाने के लिए ये स्विच है। इसको हम चिमटी से इसको प्रेस करेगा तो बायोस में चला जाएगा। ये देखिए, अभी हम बायोस के अंदर है। अभी इसको एरो स्विच दबा के बूट मेनू ऑप्शन में जाएंगे। ये बूट मेनू ऑप्शन के जाने के लिए ये कीबोर्ड में ये एरो स्विच जो है इसको दबा के हम बूट मेनू ऑप्शन में जाएंगे। अभी उसको एंटर दबा के ये बूट मेनू में आ गया। ये देखिए 256 GB SSD हम जो लगाए हैं उसका नीचे पेन ड्राइव है SanDisk का। हम SanDisk सेलेक्ट करेंगे बूट करने के लिए। ये SanDisk सेलेक्ट करने के बाद हम एंटर दबाएंगे। एंटर दबाने से ये बूट होना स्टार्ट हो गया। ये हमारा पेन ड्राइव से बूट होने लग गया। अभी और थोड़ा टाइम ले रहा है। ये अभी सर्कल राउंड हो रहा है। अभी ये हमारा बूटिंग स्टार्ट हो गया। इसको हम जो जिस सेट में है वही सेट सेलेक्ट करके उसके बाद हम नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद हम इंस्टॉलेशन नाउ। अभी इस बॉक्स में क्लिक करेंगे। ये जो नीचे बॉक्स है ये बॉक्स क्लिक करने के बाद नेक्स्ट में हम कस्टम विंडोज़ नीचे जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद ये आ गया हमारा SSD। ये 256 GB है। फिलहाल इसको 238 दिखा रहा है। इसको हम दो पार्टीशन में भाग कर लेते हैं। एक 100 GB का, बाकी जो रहेगा 238 GB का रहेगा। अभी एक इसको 100 GB में कन्वर्ट करेंगे। इसके बाद हम अप्लाई में क्लिक करने के बाद ओके दबा दीजिए। ये हो गया 100 GB, बाकी पड़ा है 138 GB। तो हम 138 GB में विंडोज़ इंस्टॉल करने वाला है। बाकी इसको क्लिक करके
सिलेक्ट करने के बाद हम नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। अभी विंडो इंस्टॉलेशन होगा, स्टार्ट हो गया। ये गेटिंग फाइल्स रेडी फॉर इंस्टॉलेशन अभी एक हुआ है। ये पूरा 100 तक होने के लिए आप वेट कर लीजिए थोड़ा टाइम। और एसएसडी होगा तो जल्दी होगा, हार्ड डिस्क होगा तो थोड़ा टाइम लेगा। फिर भी मैं ये थोड़ा वीडियो का थोड़ा स्किप कर देता हूँ। देखिए जल्दी हो रहा है। देख सकते हो जल्दी हो रहा था। अभी स्किप करने के बाद 78% में आ गया। इस टाइम में थोड़ा वेट कर लीजिए। ये इसको कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। पूरा 100 होके ये ऑटोमेटिक रीस्टार्ट होगा, वो ऑटोमेटिक स्टार्ट होगा। आप कुछ भी कर सकते हो इस टाइम में। देखिए हमारा इंस्टॉलेशन 100 कंप्लीट हो गया। अभी देखिए ये 10 सेकेंड में रीस्टार्ट होगा। इससे पहले भी आप कर सकते हो रीस्टार्ट नाउ में। मैं वेट कर लेता हूँ। ये ऑटो रीस्टार्ट होने वाला है। इसके बाद हम पेन ड्राइव निकल लेता हूँ। अभी थोड़ा टाइम लगेगा पूरा सेटअप होने में। अभी ये 2-3 बार ऐसे ही रीस्टार्ट होगा। कुछ करने का ज़रूरत नहीं, ये अपने आप ही होगा।
अभी आप कौन सी स्टेट में हो तो उस स्टेट को सिलेक्ट करके आप यस कर सकते हो। इसके बाद आपका लैंग्वेज कौन सा है, हमारा लैंग्वेज जो है इंडिया, हम सिलेक्ट करके यस करते हैं। यस करने के बाद ये स्किप कर दीजिए। इसके बाद आप नेम्स टाइप कर सकते हो। ये हमारा कस्टमर का जो नेम है उसको हम टाइप कर देता हूँ। उसके बाद हम नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। आप पासवर्ड दे भी सकते हो, आपका मर्जी। अब इसको अब नो कर देता हूँ, इसका हमारा कोई ज़रूरत नहीं। अब इसमें आपका जो जो ऑप्शन ज़रूरत है आप टिक मार सकते हो, अदरवाइज इसको नो कर सकते हो। ये हमारा दो ज़रूरत है इसलिए हम दो सिलेक्ट करके बाकी में एक्सेप्ट कर देता हूँ। अभी ये थोड़ा टाइम लेगा, पूरा सेटअप हमारा कंप्लीट। अभी ये रिस्टार्ट होके स्टार्ट हो रहा है। थोड़ा टाइम ले रहा है। अभी ये स्टार्ट होने वाला है। ये देखिए दोस्तों, लैपटॉप रेडी हो गया। आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए न्यू वीडियो पाने के लिए।